वेलकम बैक माई सेल्फ अजीम उद्दीन फ्रॉम गैथल एजुकेशन। और गाइज आज की इस वीडियो में हम क्वेश्चन आंसर सॉल्व करेंगे केज्ड बर्ड के। ठीक है, तो जल्दी से आप लोग एक पेन और एक नोटबुक लेकर बैठ जाइए और जैसे जैसे मैं आंसर्स डिक्टेट करता रहूँ आप लोग नोट करते रहिएगा। तो पहला क्वेश्चन है, व्हाई डज द केज बर्ड ओपन हिज थ्रोट टू सिंग, एंड द आंसर इज द केज बर्ड ओपन्स हिज थ्रोट, थ्रोट की स्पेलिंग यहाँ से देख लीजिएगा, टू सिंग बिकॉज हिज विंग्स आर क्लिप्ड एंड हिज फीट आर टाइड। क्लिप्ड की स्पेलिंग है CLIPPED और टाइड की स्पेलिंग है TIED। Question number 2. What do the words dares to claim the sky mean? And the answer is the words dare to claim the sky mean that the free bird enjoys the freedom to fly as high as he can and claim the sky as his own. Okay. क्वेश्चन नंबर थर्ड है आपका, कोट द लाइन दैट शोज द केज बर्ड हैज लॉस्ट ऑल द विल टू सर्वाइव, एंड द आंसर इज द लाइन। अब ये पोएम की एक लाइन आपको एज इट इज लिखनी है जो मैं बोल रहा हूँ, इन्वर्टेड कॉमा में लिखिएगा या फिर ब्लैक पेन से लिखिएगा। बट अ केज बर्ड स्टैंड्स ऑन द ग्रेव ऑफ ड्रीम्स, ये लाइन आपको पोएम में कहीं मिल जाएगी, देख लीजिएगा। इसके बाद कॉमा इन्वर्टेड कॉमा आप क्लोज कर देंगे। ठीक है, फिर आगे लिखेंगे shows that the caged bird has lost the will to survive. Okay. अब क्वेश्चन नंबर 4 कर लेते हैं, नेम 3 things the free bird thinks of, and the answer is the free bird thinks of another breeze. ठीक है, BREEZE breeze, comma the trade winds, TRADE trade, WINDS winds through the sighing trees, SIGHING sighing trees, and the fat worms, WORMS fat worms, waiting on a bright lawn, LAWN lawn, at dawn, DAWN dawn. चलिए अब यहाँ पर आ जाइए आप क्वेश्चन नंबर बी पर। इसका पहला है, व्हाट डज द पोएट विश टू इम्प्लाई बाय द लाइन्स अ फ्री बर्ड लीव्स ऑन द विंड एंड फ्लोट्स डाउन स्ट्रीम, एंड द आंसर इज by the lines a free bird leaps on the wind and floats downstream, the poet wishes to imply that the free bird readily takes flight. readily की स्पेलिंग है आपकी READILY। ओके, readily क्या बताया था मैंने अभी, readily takes flight with the wind that passes by। और आगे आप इसमें ऐड कर सकते हो, इट इज फ्री टू फ्लाई विद द विंड एंड फ्लोट जेंटली डाउन स्ट्रीम बिकॉज इट्स विंग्स आर नॉट क्लिप्ड एंड इट्स फीट आर नॉट टाइड। ओके, अब हम क्वेश्चन नंबर 2 पर चलते हैं इसके, जो कि काफ़ी इजी रहने वाला है हमारे लिए। एंड द क्वेश्चन इज, द पोएट सेज दैट द केज बर्ड सिंग्स विद अ fearful trill. Why do you think she uses the word fearful here? Then the answer is, the caged bird sings with a fearful trill because it is, sorry question number 2 पर चल रहे हैं हम, fearful trill because it is apprehensive of what dangers its song may lead into. Okay, एक बार मैं फिर से बोल देता हूँ, मैं इसको आसान समझ रहा था लेकिन ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो गया मैं जब बोल रहा था। द caged bird sings with fearful trill because it is apprehensive, APPRENES एक बार फिर बोल देता हूँ, APPRENESIVE apprehensive of what dangers its songs may lead into. अब हम क्वेश्चन नंबर 3 की बात करते हैं, वेयर इज द सॉन्ग ऑफ द केज्ड बर्ड हर्ड एंड व्हाट डज ही सिंग ऑफ। ओके, इसका आंसर हम लिखेंगे, बहुत ईजी है, द सॉन्ग ऑफ द केज्ड बर्ड इज हर्ड ऑन द डिस्टेंट हिल, DISTANT डिस्टेंट हिल, फुल स्टॉप लगाकर ही सिंग्स ऑफ फ्रीडम। बस आंसर कंप्लीट हो गया इसका। अब बचे लॉन्ग क्वेश्चंस मैं आपको लास्ट में दिखा दूंगा। ठीक, अब पहले हम सॉल्व कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर डी का पहला पार्ट है, व्हाई डज द फ्री बर्ड थिंक ऑफ अनदर ब्रीज, एंड द आंसर इज द फ्री बर्ड थिंक्स ऑफ अनदर ब्रीज बिकॉज इट हैज द फ्रीडम टू फ्लाई एनीवेयर। Okay, question number B, what do the words fat worms signify? And the answer is, the fat worms signify the good
opportunities the free bird has which are denied to the caged bird. ओके, क्वेश्चन नंबर सी के बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं. What do you understand by the words he names the sky his own? And the answer is he names the sky his own means the bird is free to think everything around is around the environment, and he can claim anything he wants. अब आगे चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर 2 पर, और इसका पहला पार्ट है व्हाट आर द कंडीशंस इन विच द केज बर्ड लिव्स. द केज बर्ड लिव्स इन कन्फाइनमेंट. ओके, CONFINEMENT, कन्फाइनमेंट. कॉमा लगाकर लिखेंगे हिज विंग्स आर क्लिप्ड एंड हिज फीट आर टाइड, TIED. अब यहाँ पर चलते हैं हम. व्हाई डू यू थिंक द पोएट प्रेजेंट्स द फ्री बर्ड बिफोर डिपिक्टिंग द केज्ड बर्ड. और यहाँ पर इसका आंसर मिल जाएगा आप लोगों को. द पोएट प्रेजेंट्स द फ्री बर्ड बिफोर द केज्ड बर्ड टू पोर्ट्रे द प्लाइट ऑफ द केज्ड बर्ड मोर इफेक्टिवली एंड मेक द कॉन्ट्रास्ट बिटवीन द टू मोर विविड. एक बार मैं, थोड़ा लंबा आंसर है, मैं इसको और एक बार रिपीट कर देता हूँ. द पोएट प्रेजेंट्स द फ्री बर्ड बिफोर द केज्ड बर्ड to portray, PORTRAY, portray the plight, PLIGHT, plight of the caged bird more effectively, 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 and make the contrast between the two more vivid, VIVID. Okay, question number 3 है आपका what can caged bird be a symbol of? justify your answer. तो इसका आंसर यहाँ पर ये रहेगा the caged bird is a symbol of African American who were denied, DENIED, denied many rights and were subjected to racial discrimination. Racial, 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 DISCRIMINATION, discrimination. They had to live by certain rules, CERTAIN, certain rules that were imposed, IMPOSED, imposed on them, and they suffered because they were not free to explore, dream and achieve what they wanted. फुल स्टॉप. यहाँ पर आपके आंसर्स खत्म हो जाते हैं. और अब हम बात कर लेते हैं लॉन्ग क्वेश्चंस की. तो ये रहे लॉन्ग क्वेश्चंस आपकी स्क्रीन पर.